अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, यार आप ये देखें इसकी तकलीफ़ कितनी ज़्यादा है। ये देखें, ये नीचे कुछ लोहे का टुकड़ा है। अब ये निकल गया, समझो इसकी सांस रुक गई। अब ये जैसे ही अंदर डालेगा ना तो फिर इसकी सांस आएगी। सबसे बड़ी तकलीफ़ इसको खाने पीने की चीज़, जो खाता है ना वो अच्छे तरीके से खा भी नहीं सकता और बोल तो बिल्कुल भी नहीं सकता। और ये इनके वालिद साहब हैं और ये इनकी अम्मी है। वैसे मैं लाया था स्काइप पे बात करवाने के लिए, लेकिन यहाँ लाइट का बड़ा प्रॉब्लम है, जनरेटर भी चलाया, नेट नहीं चला यहाँ पे। तो मैं माजरत करता हूँ आप सब लोगों से। प्लीज़ इस पोस्ट को इतना शेयर कीजिए जितना उस पोस्ट को आपने शेयर किया था। 18 लाख लोगों ने देखा था। मेहरबानी करें इस पोस्ट को भी शेयर करें ताकि इसको कोई सपोर्ट करने वाला बंदा मिल जाए। अगर कोई डॉक्टर है तो प्लीज़ मुझसे रब्ता करें, मैं उसे पूरी डिटेल सेंड करूंगा, बल्कि इसकी टेस्टें भी सेंड करूंगा ताकि वो रिपोर्ट्स वगैरह देख के मुझे बताए इसका इलाज कहाँ से होगा। मेहरबानी आप सब लोगों की, मेहरबानी। इस पोस्ट को शेयर करना ना भूलें, प्लीज़ शेयर करें, जितनी हो सके करें। इन मजबूर माँ बाप का एक लौता बेटा जो बड़ा है, इसका एक छोटा भाई है, ये सबसे बड़ा बेटा है। प्लीज़ इसकी हेल्प करें। थैंक यू वेरी मच आप सबको, शुक्रिया।